दोस्तों ये है बैद्यनाथ का कासामृत हर्बल कफ सिरप, जो कि एक आयुर्वेदिक सिरप है। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल गला बैठने पे, सर्दी आने पे, छींक आने पे, गले में कफ जमा होने पे, सीने में जकड़न होने पे आदि सभी समस्याओं में दिया जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये 13 आयुर्वेदिक जड़ी-बूटियों का मिश्रण है। इसमें तुलसी, मुलेठी, अड़ूसा, छोटी कटेरी, तितली आदि मिले हुए हैं। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल अगर आप गर्म पानी के साथ लेते हैं तो बहुत ही बेहतर वर्क करता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल आप दिन में 3 बार करें।